प्रश्न एक श्रवण का संबंध सुनने की किन क्रियाओं से है ध्यान पूर्वक सुनना अधिगम करना मौखिक संपदा प्रश्न नंबर दो श्रवण कौशल्य का अर्थ केवल ध्वनियों को सुनना मात्र नहीं है बल्कि और क्या है अर्थ समझना चिंतन मनन करना आचरण में लाना प्रश्न नंबर तीन बालक की अधिकांश भाषा शिक्षा किस पर आधारित होती है श्रवण द्वारा गृहित ध्वनियों पर आगे का प्रश्न है प्रश्न नंबर चार श्रवण कौशल विकास का एक मुख्य उद्देश्य क्या है धैर्य पूर्वक सुनना शुद्ध अशुद्ध उच्चारण में भेद करना केंद्रीय भाव ग्रहण करना प्रश्न नंबर पांच श्रवण प्रक्रिया में किसी कथन को सुनने के बाद क्या सम्मिलित है मंतव्य स्थिर करना प्रश्न नंबर छ बालक को जन्म काल से ही कैसी धनिया सुनाई देती है सार्थक और निरर्थक दोनों प्रश्न नंबर सात श्रवण प्रक्रिया में मुख्य रूप से कितने प्रकार बताए गए हैं तीन आगे का प्रश्न है श्रुत सामग्री को ध्यान पूर्वक सुनकर मुख्य तत्व और आदेशों को ग्रहण करना क्या कहलाता है अवधानात्मक श्रवण प्रश्न नंबर नौ रसात्मक श्रवण का मुख्य उद्देश्य क्या है आनंदानुभूति करना प्रश्न नंबर दस कविता शिक्षण किस प्रकार के श्रवण के विकास के लिए सर्वोत्तम साधन है रसात्मक प्रश्न नंबर 11 सामाजिक व्यवहार में हम किस प्रकार के श्रवण की सर्वाधिक उपेक्षा करते हैं विश्लेषणात्मक प्रश्न नंबर बारह विश्लेषणात्मक श्रवण के समय पुस्तक सामने रखना क्यों आवश्यक है समीक्षात्मक दृष्टि डालने और वर्तनी समझने के लिए प्रश्न नंबर तेरह विद्यालय स्तर पर आयोजित वाद विवाद और नाटक किस प्रकार के क्रियाकलाप है सह शैक्षणिक प्रश्न नंबर चौदह शिक्षार्थी की श्रवण दक्षता का पता किसके माध्यम से चलता है उसकी मौखिक अभिव्यक्ति प्रश्न नंबर पंद्रह श्रवण और मौखिक अभिव्यक्ति के बीच क्या संबंध है दोनों एक दूसरे पर आधारित प्रश्न नंबर 16 मौखिक अभिव्यक्ति का क्या अर्थ है बोलकर विचार प्रकट करना प्रश्न नंबर 17 अशिक्षित व्यक्तियों के लिए विचारों के आदान प्रदान का एकमात्र साधन क्या है मौखिक अभिव्यक्ति प्रश्न नंबर 18 भाषा के किस रूप को भाषा की नींव कहा जाता है मौखिक भाषा प्रश्न नंबर 19 राय के अनुसार भाषा शिक्षक का प्रारंभिक कार्य क्या है मौखिक अभिव्यक्ति विकसित करना प्रश्न नंबर 20 ज्ञात से अज्ञात की ओर शिक्षण सूत्र के अनुसार भाषा शिक्षण का आधार क्या है मौखिक कार्य प्रश्न नंबर 21 व्यक्तित्व विकास के लिए कैसी मौखिक अभिव्यक्ति आवश्यक है सरल स्पष्ट व प्रभावशाली प्रश्न नंबर बाईस मौखिक अभिव्यक्ति से बालक को किसका पूर्ण अवसर मिलता है भाव प्रकाशन का प्रश्न नंबर तेईस मौखिक अभिव्यक्ति का उद्देश्य शिक्षार्थी को किसमें निपुण बनाना है शुद्ध उच्चारण प्रवाह युक्त वाणी और स्वाभाविक वार्तालाप प्रश्न नंबर चौबीस मौखिक अभिव्यक्ति के समय किसका ध्यान रखना आवश्यक है आरो अवरो बल और अनुतान और हाव भाव प्रश्न नंबर पच्चीस वक्ताओं से असहमत होते हुए भी कैसी भाषा का प्रयोग करना चाहिए शिष्ट एवं संयत प्रश्न नंबर 26। मौखिक अभिव्यक्ति के माध्यम से किन मनोभावों को व्यक्त किया जा सकता है हर्ष और विषाद क्रोध और विस्मय प्रश्न नंबर सत्यावीस माध्यमिक कक्षाओं में मौखिक अभिव्यक्ति के लिए किन विषयों पर वर्णन कराया जा सकता है देखी हो घटना आपबीती और मेरा अनुभव प्रश्न नंबर अट्ठाईस चित्र वर्णन के दौरान कैसे प्रश्न पूछने चाहिए जो क्यों कहा कब से शुरू हो प्रश्न नंबर उन्तीस भाषण कला के विकास के लिए किन बातों का ध्यान रखना चाहिए विचारों की क्रमबद्धता उचित हावभाव और समय का प्रश्न नंबर तीस आसु भाषण का क्या अर्थ है तुरंत विषय पर तर्क करना और बोलना। प्रश्न नंबर आशु भाषण प्रतियोगिता किस स्तर पर आयोजित की जा सकती है माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक माउ से बारह की कक्षा के लिए प्रश्न नंबर बत्तीस वाद विवाद से बालकों में किन गुणों का विकास होता है तर्क शक्ति हाजिर जवाबी और प्रभावी प्रस्तुति प्रश्न नंबर बहतेस परिसंवाद और वाद विवाद में क्या अंतर है वाद विवाद में पक्ष विपक्ष होता है परिसंवाद में विभिन्न पक्षों पर चर्चा होती है प्रश्न नंबर चौतीस काव्य पाठ के लिए शिक्षार्थी कैसा अनुभव करते हैं गर्व एवं प्रसन्नता प्रश्न नंबर पैतीस इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों जैसे टेप रिकॉर्ड का उपयोग मौखिक अभिव्यक्ति में क्यों किया जाता है संतुलित भाषा और आत्मविश्वास के विकास के लिए प्रश्न नंबर 36 मौखिक अभिव्यक्ति के विकास के लिए लघु मंच मन्च, रंगमंचीय अभिनय किस पर आधारित हो सकते हैं उपलब्ध कहानियों एवं पाठों पर प्रश्न नंबर 36 मौखिक अभिव्यक्ति का प्रमुख गुण क्या है उच्चारण की शुद्धता प्रश्न नंबर 38 स्थानीय बोलियों के प्रभाव से स्कूल को क्या बोला जाता है स्कूल प्रश्न नंबर उनचालीस मौखिक अभिव्यक्ति में बनावटीपन का न होना क्या कहलाता है स्वाभाविकता प्रश्न नंबर चालीस विचारों के बिखरने से बचने के लिए क्या आवश्यक है विचार क्रमबद्धता प्रश्न नंबर इकतालीस सशक्त अभिव्यक्ति का श्रोताओं पर कैसा प्रभाव पड़ता है गहरा प्रश्न नंबर बयालीस संदेश को संवाद विहीन होने से बचाने के लिए क्या जरूरी है भाषा और भावों का प्रवाह प्रश्न नंबर तेयलिस वाणी का प्रयोग किसके अनुकूल होना चाहिए अवसर अवसर अनुकूल प्रश्न नंबर चौवालीस प्रभाव उत्पादकता में कौन से गुण विद्यमान रहते हैं शुद्ध और अवसर अनुकूलता गतिशीलता क्रमिकता प्रश्न नंबर पिस्तालीस मौखिक अभिव्यक्ति की सार्थकता किसमें है सहजता स्वाभाविकता और स्पष्टता प्रश्न नंबर छियालीस मानक भाषा के स्थान पर भाषा बोलना किसका परिणाम है स्थानीय बोली का प्रभाव प्रश्न नंबर सड़तालीस मौखिक अभिव्यक्ति का दोषपूर्ण होना क्या कहलाता है त्रुटि प्रश्न नंबर 48 किसी वाक्य को बहुत शीघ्रता से बोलना कौन सा दोष है अधिक गति का दोष प्रश्न नंबर उनपचास वीर रस की कविता को निर्जीव धन से पढ़ना किसका अभाव दर्शाता है ओजस्वीता और प्रवाह का प्रश्न नंबर पचास स्वर में उचित उतार चढ़ाव न होना क्या कहलाता है आरो अहरो की अनिश्चितता प्रश्न नंबर इक्यावन इकलाना तुतलाना हकलाना तुतलाना और हड़बड़ाना किस प्रकार के दोष है मनोवैज्ञानिक प्रश्न नंबर बावन मनोवैज्ञानिक दोषो जैसे भय संकोच के कारण बालक में क्या आता है हकलाहट और जिजक प्रश्न नंबर तेपन यदि उच्चारण दोष का कारण अंग दोष हो तो क्या करना चाहिए उच्चारण अवयवों की चिकित्सा करानी चाहिए प्रश्न नंबर चौपन अंतर्मुखी बालकों के लिए विद्यालय में कैसा वातावरण होना चाहिए प्रेरक और आत्मविश्वास बढ़ाने वाला प्रश्न नंबर पंचावन श्रवण एवं मौखिक अभिव्यक्ति के अभिव्यक्ति एक दूसरे के क्या है पूरक या आधार प्रश्न नंबर छप्पन बालक कब विषय वस्तु को ध्यान से सुनेगा जब वह रोचक और स्तरानुकूल हो प्रश्न नंबर 57. माध्यमिक स्तर पर मौखिक विकास के लिए किन उपकरणों का उपयोग किया जा सकता है रेडियो और टेप रिकॉर्ड वीडियो टेप और ध्वनि विस्तारक प्रश्न नंबर अठावन वाणी की मधुरता से हम क्या बना सकते हैं मित्र प्रश्न नंबर उनसठ भाषा शिक्षण प्रक्रिया में श्रवण और बोलना कैसे जुड़े हैं गहराई से एक दूसरे के साथ प्रश्न नंबर सात आज के समाचार सुनना विद्यालय का कैसा कार्यक्रम है श्रवण कौशल्य विकास का शैक्षिक क्रियाकलाप ध्वनि विस्तारक पर बोलने से क्या लाभ होता है आत्मविश्वास विकसित होता है प्रश्न नंबर बासठ श्रवण कौशल्य के शिक्षण उद्देश्यों में क्या शामिल है शिष्टापूर्वक शिष्टाचार पूर्वक प्रश्न पूछना रेडियो समाचार समझना और शंका समाधान प्रश्न नंबर तैसठ रसात्मक श्रवण में श्रोता क्या करता है आनंद लेता है प्रश्न नंबर चौसठ मौखिक अभिव्यक्ति का उद्देश्य है कि बालक अपनी बात कैसे प्रस्तुत करे सहज भाव से और मानक भाषा में प्रश्न नंबर पांसठ मैंने क्या देखा विषय पर बोलना किस क्रिया के अंतर्गत आता है घटना वर्णन प्रश्न नंबर छासठ भाषा शिक्षक को किन प्रयोगों के प्रति सजग हो रहना चाहिए अभिनव प्रयोगों में प्रश्न नंबर क्षण श्रवण और मौखिक अभिव्यक्ति की दक्षता के बिना क्या संभव नहीं है भाषा सीखने और सिखाने की प्रक्रिया जो तुमने वीडियो गम्य हो तो वीडियो ने लाइक करवानो भूलता नहीं क्या शुद्धि मिली अवजो अब आभार थैंक यू